तीन ऐसी स्पोर्ट्स बाइक के बारे में बताता हूँ जो कि काफी अच्छी माइलेज देती हैं, जिसके आगे आपको महंगा पेट्रोल भी सस्ता लगने लगेगा। और लास्ट वाली बाइक को तो भूल के भी मिस मत करना, क्योंकि वो तो हम सबकी फेवरेट होने वाली है। नंबर 3 पर आती है KTM RC 200, माइलेज देती है 34.5 किलोमीटर पर लीटर की। नंबर 2 पर आती है यामाहा R15 वर्जन 4, माइलेज देती है 45 किलोमीटर पर लीटर की। नंबर 1 पे बढ़ने से पहले महादेव जी के सच्चे भक्त हो तो इस वीडियो को लाइक करके फॉलो करके कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिखना, आपकी इच्छा पूरी होगी। नंबर 1 पर आती है यामाहा MT-15 वर्जन 2, माइलेज देती है 45 किलोमीटर पर लीटर की।